दुनिया के 3 सबसे खतरनाक पक्षी। तीसरे नंबर पे आता है क्राउन इगल, जो कि देखने में काफ़ी भयानक और खतरनाक होता है, जो कि हिरन, बंदर और भेड़ को भी अपना शिकार बना लेता है, जिसकी चोंच काफ़ी नुकीली और सख्त होती है, जो कि शिकार को नोच डालती है। सेकंड पे देखें तो लेमन गियर आता है, जो कि गिद्ध की प्रजाति में से एक पक्षी है, जो कि बेहद खतरनाक है, जो कि शिकार की हड्डियों को ज़्यादा खाता है। अपने शिकार को वो ऊपर से गिराता है और फिर उसका बोन मैरो खाता है। फर्स्ट नंबर पे ईगल आता है, जो कि दुनिया का सबसे खतरनाक पक्षी है, जो कि अपने से बड़े जानवरों पर भी हमला कर देता है और उसकी नज़र भी काफ़ी तेज़ होती है। आपको कौन सा पक्षी ज़्यादा खतरनाक लगा वो कमेंट में बताइए और सब्सक्राइब कीजिए।